ये है जॉय प्योर एलोजेल। ये रिपेयरिंग एंड स्मूथनिंग करता है आपकी फेस और बॉडी को। 6 एक्टिव एक्शंस के साथ में आता है। 150 ml हमें मिल जाता है 100 रुपीज़ में। ये इजीली मार्केट में आपको कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा। आप इसे कहीं भी सही से परचेज़ कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। ये आपकी बॉडी को इंस्टेंट स्मूथनिंग देता है, हाइड्रेट रखता है, रिफ्रेश करता है। प्योर एलोवेरा जेल है, नेचुरल मॉइस्चराइज़र होता है। इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं। ईजीली आपको आप इसे ट्रैवल में भी कैरी कर सकते हैं क्योंकि ये ट्यूब पैकेजिंग में है। इसका आँखों पर इस्तेमाल ना करें, आप इसका एक्सटर्नल यूज़ ही करें। बाकी आपको तमाम डिटेल इसके ऊपर दे रखी है और आपका इसका लॉन्ग वीडियो भी चैनल पर अपलोडेड है, तो आप वो भी जाकर चेक कर सकते हैं। ये इसका टेक्सचर ही ग्रीन कलर में है।